moving up. तो भाई लोग, स्वागत है आपका एक नए गेम में। आज हम खेलने वाले हैं फ्रंट लाइन्स फ्यूल ऑफ वॉर। ये एक पुराना गेम है, बट मैं इसको प्ले कर रहा हूँ। Something's happening. We've known it for a long time. The West knew it. Serious problem. America is addicted to oil. It's inconceivable to me that our children would be able to maintain the American way of life and that the world won't be full of resource-based wars of all kinds. The East knew it. Successfully completed. It will provide for a significant increase in the volume of oil supplies from Russia to China. We've known it for a century. There is no doubt about our absolute and complete dependence on oil. Without oil, civilization as we know it could not exist. Oil was running out. It's what we grew up in. Post-Middle East, post-peak oil, post-everything. What they called the long emergency. It started slow, little things at first, lines at the pump. That hot summer of 2008, when the blackouts started lasting weeks. The avian influenza hit in 09. I got taken out of school when there wasn't enough vaccine. They said it would get better. तो ये पूरी स्टोरी बता रहा है कि कैसे क्या हुआ। Biofuels, solar power, cleaner nuke plants maybe. The depression hit in 2012. Africa ran out of food, then we did too. People stopped trying to do anything about the problems and just tried to survive. We'd watched them starve for 40 years and it didn't seem real. But pretty soon the scenes we used to watch on the news were happening just down the street. It's been happening for years. Now we're at the tipping point. I was 16 when the Chinese and the Russians figured out they'd rather fight us than each other. We didn't waste time forming the coalition. Now we're staring each other down across the last wells in the Caspian. I left school for the Affiliated Press and they sent me overseas. Out here in Turkmenistan, you can see it clearer. In little prefab towns, the oil boom left in Central Asia. This is where it's going to happen. In towns too small to have a name, built in 2 weeks by oil industry contractors. It's 2024, the 21st century. People ask me how we let this happen. I tell them, तो इसके अगर मैं सारांश की बात करूं तो इसका सारांश ये है कि पूरी दुनिया तबाह हो चुकी है ऑयल क्राइसिस से, इकोनॉमिक डिप्रेशन हो चुका है, इकोनॉमिक फॉलडाउन हो चुका है। उसके चक्कर में ईस्ट और वेस्ट दोनों आपस में आके खड़े हो गए हैं और लड़ाई कर रहे हैं लास्ट बचे हुए ऑयल के रिजर्व्स को कैप्चर या कंट्रोल करने के लिए। तो हम एज अ एलाइड सोल्जर जिसके लिए वर्क कर रहे हैं वो है वेस्टर्न आर्मी, और जिसके अगेंस्ट हम खड़े हैं वो है रेड स्टार अलायंस। तो हमें ऑयल के जितने भी रिजर्व्स होते हैं वो धीरे धीरे कैप्चर करने हैं। तो हमारा पहला मिशन स्टार्ट हो चुका है जिसका नाम है डार्कनेस फॉल्स। चलो इसको प्ले करते हैं फिर। इसमें थोड़े थोड़े बीच में ट्रेलर दिखाता रहता है ताकि लोगों को थोड़ा इंटरेस्ट बना रहे और अच्छा भी लगे। ये एक ओपन वर्ल्ड फर्स्ट पर्सन शूटर गेम है वैसे।
और इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें 60 टाइप्स ऑफ व्हीकल्स, आर्मर्ड व्हीकल्स, असॉल्ट राइफल्स, ये सब टोटल मिला के हमें 60 टाइप्स ऑफ वेपन्स मिलते हैं जिसको प्ले करना, जिसके थ्रू आप मतलब अगर आप लेके चलोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। So you guys just rotating in? Ah, you must be the local paparazzi. Wise up, Rayleigh. Yeah, we're coming off disaster relief in Anchorage. तो अभी हम हेलीकॉप्टर में जा रहे हैं, उस जगह पे उतरना है हमें जहाँ पे हमें हमारी डिप्लॉयमेंट की जाएगी और फिर हमें रेड आर्मी के अगेंस्ट खड़ा होना है और उनको उधर से जो ऑयल फील्ड है उससे अपना कैप्चर लेना है, कंट्रोल लेना है। तो जहाँ पे अभी हम उतरने वाले हैं वो पूरा रेड अलायंस आर्मी ने कंट्रोल किया हुआ है। देखो अब हमारे ऊपर पहले से ही गोलियां चलने लगी। इधर हमारा एक बंदा मारा जा चुका है और हमारे ऊपर फायर हुई है रॉकेट लॉन्चर से और हमें लगता है हम क्रैश भी होने वाले हैं। तो इसका स्टार्टिंग काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल एक हीरो की तरह एंट्री लेगा। ये गया, अब कोई बचा हो कि नहीं बचा हो, बट हम तो बचे होंगे उधर। चलो हमें ये रिपोर्टर तो बचाने आ गया। वो भाई कहाँ ले जा रहा है इसको, मुझे गन दे दे बस, फिर मैं बताता हूँ क्या करता हूँ। अब हमारे पास हमारी असॉल्ट राइफल आ चुकी है, लेट्स सी क्या कर सकते हैं। अब ये है रेड आर्मी के लोग, रेड स्टार एलायंस। इन्होंने ये पूरा जगह जो है कंट्रोल किया हुआ है, अभी हमें इन सारे जगह को इनके कंट्रोल से लेना है। ये देखो क्या मैप बना हुआ है, हाथ पैर बाहर आ रहे हैं दीवारों से। हमारे पास कुछ ग्रेनेड नहीं है क्या, देखते हैं। ओ वाओ, फेंक ही दिया, निशाना अच्छा था। आओ बेटा बच के कहाँ जाओगे। इसकी गन में थोड़ा जो है ना वाइब्रेशन काफ़ी है, मतलब निशाना सही नहीं लग पाता है, रिकॉइल काफ़ी तगड़ा है। हमें कुछ वेपन्स मिल सकते हैं इधर, नहीं है तो शायद आगे जाके लेना होगा। ओ भाई ये क्या है, ये ग्रेनेड लॉन्चर, ये भी था मेरे पास। अब हमारे पास मार्किंग और लोकेशंस आ चुकी है जिसे हमें जाके कैप्चर करना है। मारो मारो इसे, अरे उसको मारो यार, अपने पास स्नाइपर राइफल क्यों नहीं है, उसका मजा ही कुछ और होता है। कौन मार रहा है भाई, तुम नहीं बचने वाले। मारा इसकी, मैं तो मारी है ऐसी थे ऐसी। मारो इधर, ओ इतना पास। ओ भाई मुझे कवर लेना चाहिए। अच्छा इसमें हेल्थ वेल्थ का कुछ इशू नहीं होता है, हेल्थ वेल्थ लेने की ज़रूरत नहीं है। कुछ टाइम आप रुक जाओ तो ऑटोमेटिकली आप रिवाइव हो जाते हो। ये मार कौन रहा है भाई, ओ पीछे से भाई तेरी ऐसी। इधर भी कोई था, ये मार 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 इसको।
पीछे से आता हूँ, इनकी पुंगी बजाऊंगा। इनको तो कुछ पता लगने वाला नहीं, फुद्दू लोग हैं। भाई कौन मार रहा है, कहाँ से मार रहा है? भाई तुम्हारे पीछे से मार रहा है कोई? मैंने तुम्हारी जान बचा दी, मारो इसको। ओह माय गॉड, इधर आर्मर्ड व्हीकल है। अब इसको कैसे करें, शायद ये काम कर जाए। मारो, एक में नहीं मारो। ओ माइकी, ये क्या चीज है? पिस्टल से खेलते हैं, जरा मजा आएगा। बट असॉल्ट राइफल का पिस्टल से कोई मुकाबला मुश्किल ही लगता है। कुछ भी नहीं हुआ, इसको तो मार ही सकते हैं। भाई असॉल्ट राइफल ही चाहिए अपने को। लो बेटा लो, ये लो, इधर भी कोई है छुपा हुआ, ये लो। अरे बच गया भाई, भाई पीछे से कोई मन। ओ इधर भी दो छुपे हुए हैं भाई, अगर ऊपर चढ़ के मारूं तो कैसा रहेगा? ये रिकॉइल इतनी है कि मारो टकले पे लगता कहीं और है। क्या फेंका है, वाह। ओ माय की, ये हुआ ना कुछ जलवा। एक और बम फेंक दो भाई। ओ भाई वो तो रॉकेट मार रहा है, मेरी पुंगी बजा दी। ओके हम रीडिप्लॉय कर सकते हैं, यानी वेरी नाइस। चलो फिर हम रीडिप्लॉय हो गए हैं, हमें उधर ही उस एरिया में जाना है और फ्रेंडलीज को कैप्चर करना है। चलो भाई आ गए अपने फ्रेंडलीज, अब इनको सपोर्ट करना है थोड़ा। ये लोग मरते नहीं है क्या? पूरी मैगजीन खत्म कर दी लेकिन बंदा नहीं मरा। एक और है भाई, कहाँ पे छुपा वो रहा दिख गया तुम्हारी ऐसी खेल है। ये ले, मर गया, वेरी नाइस। अब उसको जाके ठोकना पड़ेगा यार, इसने तो हद ही मचा रखी है भाई, रॉकेट पे रॉकेट मारे जा रहा है। इसको जल्दी कैप्चर करना पड़ेगा। फिर आ गए ये लोग भाई, ये पैदा कहाँ से हो रहे हैं? घर में घुस के देखता हूँ कितने लोग हैं इधर। कुछ नहीं है इधर, अब नहीं निकलने वाले कोई इधर से। अब अपनी असली जगह पे जाता हूँ और पहले मिसाइलों को डिस्ट्रॉय करते हैं। ये आ गए हैं। ओ माय गॉड यार, इधर कितने लोग हैं। ओ भाई ये तो छोड़ेगा नहीं जिंदा, मार तेरी। भाई इनके लिए तो गोला बारूद चाहिए। गोला बारूद, ओ भाई पीछे कवर लो, कवर कवर लो। हार्ट बीट बढ़ने लगी। अब आ जाओ बेटा, अब बताता हूँ मैं तुम्हें। क्या लगता है मेरे पास कोई हथियार नहीं है? आ जाओ बेटा, अब तुम देखो मेरी गदर मचा दूंगा। ओ वाओ, इधर भी मारो, वेरी नाइस। अब कोई है? बोलती बंद हो गई सबकी। ये कौन है रे?
भाग रहे हो तुम भाई? कहाँ से आ रहे हैं भाई तुम्हारी ऐसी कैसी? भाई जल्दी कैप्चर करो दौड़ के, अब ये आते ही रहेंगे। ये ले लिया रॉकेट लॉन्चर मैंने, वेरी गुड। अब इसको क्या करना है भाई? ओ इसे डेटोनेट करना है, चार्ज लगाना है मुझे, स्पेशल चार्ज है भाई। ये लगाया और भाई निकल लो इधर से, कट लो। आ जा धूम। चलो इसको तोड़ा दिया, ये सिक्योर हो गया। अब दूसरे पोजीशन को जाके कैप्चर करना है हमें। ये फिर आ गया, इसको भी कैप्चर करना है, यानी चढ़ना पड़ेगा फिर। सीढ़ी तो बड़ी अच्छी है भाई। कोई ना कोई तो आएगा भाई, मैगजीन रीलोड कर लो। कोई भी नहीं इधर, एक आध बंदा तो होना चाहिए। तो ये हम इस पोजीशन को कैप्चर कर रहे हैं और हमने कर दिया। अब इसने बोला है कि हमारे हड पे जो है वो लोकेट कर रहा है दो आर्मर्ड व्हीकल है जिसे हमें डिस्ट्रॉय करना है। हमारा बाजा बजने वाला है। चलो भाई आगे निकलो, रास्ता भूल गया मैं, शिट। ऊपर से ही जाता हूँ कूदते कूदते, यही रास्ता याद है अभी तो। देखो मैं तारों के ऊपर से चढ़ के निकला हूँ, मुझे करंट नहीं लगा। ओ माई की, किसी को मारना है भाई, ये तो मेरे को पुंगी बजा देगा। भागो फटाफट भाई, उतरा भी कहाँ पे हूँ, आर्मर्ड व्हीकल के पास। ये निकालो अपना तोपची, ओए रॉकेट लॉन्चर से मारूंगा इसको। एक यार, एक से कुछ होना नहीं है लगता है। Yes, दो में तो खत्म है बंदा। अब दूसरे ऑब्जेक्टिव के लिए शायद उधर एक और आर्मर्ड व्हीकल है, चलो देख लेते हैं उसे भी। तो अरे रॉकेट लॉन्चर्स ले लूं, वेरी नाइस, ले लिया मैंने। अब नीचे चलना चाहिए यार, हटो यार तुम लोग, यार बीच में आ जाते हो। ओ मुझे कुछ मिलने वाला लगता है, देखें क्या है ये। ये अपना ही बंदा ना, हाँ भाई मुझे ड्रोन मिल गया। यही इस गेम की खासियत है सबसे बड़ी, इसमें ना अलग अलग टाइप के वेपन्स और व्हीकल्स मिलते हैं जिनको चलाने में मज़ा ही आ जाता है। अब देखो मैं कैसे हराम बंदी करता हूँ, आओ किसी के में दम है तो। नहीं मैं पिस्टल लेके तो नहीं जाने वाला, अपने पास इतने सारे वेपन हो गए यानी।
ओके लेट्स ट्राई। भाई ये ऊपर कैसे उड़ता है? अब इसमें मुझे करना क्या है? ओ राइट क्लिक दबाते ही उड़ जाता है, डिस्ट्रॉय कर लेता है अपने आपको। ओके यानी हमें जो उधर जा के अंदर घुस के खुद को डिस्ट्रॉय कर लेना है, सेल्फ डिस्ट्रक्ट, ताकि वो तीनों उड़ जाए। ओ नाउ आई नो। अब आओ बेटा तुम्हें कुंगी। ओ भाई साहब अब आओ मेरे पास, देखो बड़ी खतरनाक चीज है। अब मारता हूँ सबको। आ जाओ लो बेटे, लो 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 लो। ओए यार स्नाइपिंग होता ना, एक स्नाइपर होता ना भाई, पीछे से क्यों मार रहा है भाई तुम? मारो इसको, एक एक को मारो। ओ वाह इसका तो हेलमेट भी गिर गया। ओ भाई इसका हेलमेट कितना उछला था ये। अरे यार ये तो कवर में है भाई, आर्मर्ड है, इसकी कैसे करें? ओके ये कब काम आएगा? अब देखो बेटा आओ तुम हल्के में मत लिया करो, हमें जान ले लेंगे तुम्हारी, ऐसे ऐसे घूम घूम के जाओ उड़ाए ना। वेरी गुड, बजा डाली मैंने उसकी। तो एक और है उधर, तो हमें एक और लेना पड़ेगा। चलो भाई आ जाओ, आओ बेटा आओ, तुम्हारी मौत तुम्हारे पास आ रही है। यस वो भी ख़त्म, अब अपने पास नहीं है, मेरे ख्याल से ले लेता हूँ इधर, आगे काम आएगा। भाई तुम लोग मरोगे कि नहीं मरोगे? तुम लोग आते कहाँ से हो रे यार? ये तो कहाँ, इसमें वो चीज़ नहीं है जैसे ग्रेनेड हम लोग लेते हैं ना तो वो दिखा देता है, जैसे पबजी में होता है ना पूरा डिस्टेंस बता देता है कहाँ जाके गिरने वाला है, ये चीज़ नहीं है इसमें। तो आप देखोगे इनके कैप जो है रेड है, यानी ये रेड अलायंस, रेड स्टार अलायंस की आर्मी है। भाई साहब मैंने तो बहुत कत्लेआम मचा दी। ये देखो इधर बैठ के आराम से भाई साहब मौज ले रहे थे ये लोग, अब थोड़ी मौज तो मैं भी कर लूं। वाह मजा ही कुछ और है भाई, उधर भी कोई हो सकता है बंदा, देखते हैं। नहीं है, सब भाग गए, अब हम इसको कैप्चर करेंगे। ये सिक्योर हो गया, अब हमें दूसरे तरफ के टावर को कैप्चर करना है, ये वाला। अब पूरा टावर सिक्योर हो चुका है, हम कैप्चर कर चुके हैं।